दोस्तों, मौसम के बदलने पे सर्दी ज़ुकाम बुखार का होना ये एक आम समस्याएं होती हैं, ख़ास करके बच्चों में, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी वीक होती है। इसलिए दोस्तों, अगर आपके बच्चों को सर्दी ज़ुकाम बुखार हो जाए तो कम से कम 12 से 24 घंटे तक इंतज़ार करें। अगर 24 घंटे के बाद भी सर्दी ज़ुकाम बुखार बना रह रहा है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से तुरंत परामर्श लें। कोशिश करें दोस्तों, 5 साल से कम उम्र के बच्चों को होम्योपैथ दवा ही दिलाएं, क्योंकि यह बच्चों के लिए पूरी तरह से सेफ होती है।